तो भाई हम आ गए दासबाशी में। यहाँ पे दासबाशी में नीचे जा रहे हैं कैन्यंस पे। इधर एक दासबाशी कैन्यंस है, बहुत फेमस है वो, दिखाता हूँ। वहाँ है ना, जो वहाँ से चल के आ रहे हैं, वहाँ से यहाँ फिर उधर ऊपर घूम के नीचे से फिर यहाँ तक आए हैं। और अभी आगे वहाँ जाना है, उधर बहुत लंबा रास्ता है बट सुंदर बहुत है। पता नहीं ये फ़ोन में कैमरे में कैसा आ रहा होगा, बट ये सुंदर बहुत है। इतनी ग्रीनरी है, बहुत अच्छा लग रहा है। एकदम फ्रेश एयर आ रही है, पता है, सांसों में। तो भाई ये था दासबाशी कैनियन। कैनियन का मतलब होता है कि भाई जब पानी पहाड़ों के बीच में से निकले उसको कैनियन बोलते हैं। तो ये दासबाशी कैनियन था जो अभी पीछे देखा तुमने। अभी यहाँ से जा रहे हैं। आई होप तुमको सबको मज़ा आ रहा होगा, सब लोग एंजॉय कर रहे होंगे नेचर को। पता नहीं मतलब जो मैं देख रहा हूँ वो तुम लोग देख पा रहे हो कि नहीं, बट यार ये बहुत खूबसूरत है। ये नेचर इतना खूबसूरत है ना, बहुत प्यारा है। हम कहाँ से आ रहे हैं? उधर से ऐसे घूम घाम के अभी यहाँ से ऊपर जाना है, उधर जहाँ वो गाड़ी खड़ी है वहाँ से फिर वो जो ग्रिल बनी हुई है उसके ऊपर वहाँ तक जाना है। मज़ा आ रहा है। इतनी ठंडी हवा चल रही है ना, इतनी प्यारी हवा चल रही है। बट तिबलिसी में बहुत गर्मी है। ये तिबलिसी नहीं है, ये दासबाशी है। दासबाशी इस जगह का, बट मज़ा बहुत आ रहा है। सो ब्यूटीफुल यार, इतनी शांति है। और ये पानी की आवाज़ जो आ रही है ये इतनी मस्त लग रही है ना, मज़ा आ रहा है इस पानी की आवाज़ को सुनते हुए। पूरे आसमान में बादल ही बादल छाए हैं। अगर धूप होती तो शायद मे भी कुछ और भी अच्छा होता, बट बादल है तो मे भी ये भी अच्छा ही लग रहा होगा। पता नहीं जो मैं देख पा रहा हूँ वो तुम्हें दिख रहा है कि नहीं, बट ये बहुत सही लग रहा है। ये देख लो नीचे खाई, नीचे पूरा खाई है, बट बहुत सही है सच में यार। वर्थ इट है। एक बार आओ, जो भी जॉर्जिया में है ना, दासबाशी कैनियन एक बार आओ। और ये सुबह से शाम तक का 1 दिन का ट्रिप है। अगर किसी को आना है तो मेरे को बता दो, जिसके थ्रू मैं आया हूँ उसको बोल दूंगा, वो तुम्हें भी ले आएगा। और कुछ खास नहीं, सिर्फ 28 लारी। तुम अपना खाने पीने का घर से सामान लेके आना, जो भी खाओगे तुम। 28 लारी का लिए आने जाने का लेते हैं। और यहाँ पे जो नीचे आने के लिए टिकट लगी है, वो जैसे टूरिस्ट हैं जो जॉर्जियन नहीं है, यहाँ के लोकल नहीं है, उनके लिए इट इज़ 19 लारी। और जो लोकल्स हैं यहाँ के जॉर्जियंस हैं उनके लिए ये है 11 लारी। सो कोई बड़ी बात नहीं 11 लारी, बट वर्थ है सब है। आओ एक बार, जो भी आना चाहता है ना आके देखो, बड़ा मज़ा है। और मे भी इसी टाइम पे आने में फ़ायदा है, अगर कुछ टाइम बाद फिर तो ठंड हो जाएगी, और ज़्यादा ठंड हो जाएगी। और ठंड में फिर यहाँ बर्फ़ वगैरह गिरेगी, वो सब होगा। मे भी बर्फ़ में भी अच्छा लगे, बट फिर और ज़्यादा ठंड हो जाएगी तो मे भी इतना मज़ा नहीं आएगा। अभी जो ये मज़ा है ना, ये शायद अभी है। एक बार आओ, बहुत मज़ा आएगा यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे ना, ये कैफ़े बन रहा है, ये ब्रिज बनेगा यहाँ पे। और उसके बाद जो बीच में वो डायमंड दिख रहा है इधर, ये डायमंड, जो डायमंड है ना, यहाँ पे बीच में कैफ़े बनेगा। कितना सुंदर लग रहा है। लो भाई, जहाँ से शुरू किया था वही पहुँच गया हूँ। तो अभी मैं यहाँ पे आ गया हूँ रुस्तावली। अभी यहाँ से टैक्सी करके बस घर निकलता हूँ। थक गया हूँ यार, तो आज के लिए इतना ही।
और जो भी वीडियो यहाँ तक देखेगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड लाइफ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए नाखुमदीस मतलब बाय बाय, टेक केयर।